Hello, I'm Romila. Welcome back to Word Power Made Easy. In today's session, we learn how to talk about various practitioners. Before we begin, if you haven't subscribed to our channel, please do so and hit the notification bell. You can also join our Telegram channel and group. So here's a preview. These are the 10 words that we'll be learning today. These words are used to describe various kinds of practitioners. Let's take a quick look. Psychologist, psychoanalyst, orthodontist, optometrist or ophthalmic optician, dispensing optician, osteopath, chiropractor, chiropodist, graphologist and gerontologist. Let's begin. First is psychologist. Psychologist kaun hai? Jo human behavior ko study karta hai. Okay, they study the why behind the human behavior. Ki why do people behave a certain way? Why do they react a certain way? What are they going through? Right? Employee behavior, बहुत सारे organizations, institutions psychologists को hire करते हैं to understand employee behavior. The psychologist will conduct various tests and he'll talk to the employees and they'll understand the employee behavior, whether they are happy in their workplace or whether any changes need to be made, right? This helps the management to understand कि क्या उनको steps लेने हैं with respect to the employees. Therapy is the main form of treatment. The psychologist will talk to the patient. Okay, unko kuch exercises denge karne ko ki do these exercises, right? They'll talk to the patient. They'll try to understand why they are behaving a certain way. Okay, psychiatrist ke saath isko confuse mat karo. Psychiatrist bhi mental or emotional disorders se hi related hai. Lekin a psychiatrist is a doctor. Okay, aur unka main form of treatment is medicine. आपको मेडिसिन दवाई देंगे ओके टू फील बेटर. वेयर इज अ साइकोलॉजिस्ट इज नॉट अ डॉक्टर. अ साइकोलॉजिस्ट हैज अ डिग्री इन साइकोलॉजी और वो आपको मेडिसिन नहीं देंगे. उनका मेन फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट इज थेरेपी. सो नोट द डिफरेंस. नेक्स्ट इज साइकोएनालिस्ट. साइकोएनालिस्ट ट्राइज टू अंडरस्टैंड योर वरीज, फियर्स एंड कॉन्फ्लिक्ट्स. ओके, साइकोएनालिसिस इज अ फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट एंड इट कैन बी यूज्ड बाय साइकाइट्रिस्ट एज वेल एज साइकोलॉजिस्ट. अ साइकोएनालिस्ट tries to understand what's in your unconscious mind. Okay, so a human mind has three layers. Theory of psychoanalysis ke according three layers hote hai human mind ke. The first layer, the top layer, is your conscious mind. Middle layer is your subconscious mind and the deepest layer is your unconscious mind. So when you're completely aware, when you're completely alert, when you're awake, that is your conscious mind. आपका जो rational thinking, logical thinking जो होता है, आपके सारे actions, ये conscious mind से होते हैं, okay? And conscious mind stores your short-term memory. उसके बाद आता है subconscious mind. Subconscious mind में you're not completely aware. Subconscious mind contains your memories. जो memories होते हैं वो सबकॉन्शियस माइंड में होते हैं एंड सबकॉन्शियस माइंड कंटेन्स योर लॉन्ग टर्म मेमोरी. एंड फाइनली अनकॉन्शियस माइंड है. अनकॉन्शियस माइंड में आपके सारे हिडन फीलिंग्स, हिडन डिजायर्स होते हैं अनकॉन्शियस माइंड में. थिंग्स दैट इवन यू आर नॉट अवेयर ऑफ, जो आपके हिडन मोटिव्स है, जो आपके सेल्फिश मोटिव्स है, जो हेट्रेड है, एंगर है या हिडन डिजायर्स, सेक्शुअल डिजायर्स, ये सब आपके अनकॉन्शियस माइंड में कंसील होते हैं. Okay, so you are normally not aware ki you have those feelings or desires. To wo aapke unconscious mind ka part hota hai. To psychoanalysis mein ye unconscious mind ko samajhne ki koshish karte hain. Thoughts or actions that occur automatically. Sometimes you behave in a certain way, you know, jaise gussa aa gaya, you break something ya you say some bad words, and normally you never say any bad words. आपने किसी को कुछ कह दिया और यू हर्ट समवन, यू हिट समवन एंड देन यू स्टार्ट वंडरिंग व्हाई आई रिएक्टेड दिस वे. आई नॉर्मली नेवर रिएक्ट दिस वे. आई नेवर से दीज वर्ड्स. आई नेवर हर्ट एनीबडी. सो दैट्स बेसिकली योर अनकॉन्शियस माइंड. ओके, यू डोंट नो दैट दोज फीलिंग्स आर देयर, बट दे आर देयर इन योर अनकॉन्शियस माइंड. दे आर देयर डीप डाउन इन योर अनकॉन्शियस माइंड. सो दैट साइकोएनालिस्ट टैप्स इन टू योर अनकॉन्शियस माइंड टू अंडरस्टैंड योर behavior. Orthodontist
ये हम कर चुके हैं पहले इन द प्रीवियस सेशन, स्ट्रेटनिंग ऑफ टीथ, ओके, ब्रेसेस फिट करा देते हैं आपके दांतों को सीधा करने के लिए. ऑप्टोमेट्रिस्ट, दिस ऑल्सो वी हैव डन, आईज से रिलेटेड है, डॉक्टर नहीं है ये, मेजर्स विजन, विजन मेजर करता है, ग्लासेस प्रिस्क्राइब करता है, राइट. ऑफ्थाल्मिक ऑप्टिशियन, ऑप्टिशियन दो तरीके के होते हैं, एक ऑफ्थाल्मिक ऑप्टिशियन होता है और एक डिस्पेंसिंग ऑप्टिशियन होता है. ऑफ्थाल्मिक ऑप्टिशियन परफॉर्म्स द सेम फंक्शन एज एन ऑप्टोमेट्रिस्ट, ओके, एंड डिस्पेंसिंग ऑप्टिशियन है जो आप ऑप्टिशियन की दुकान में जाते हैं एंड यू चूज द ग्लासेस फ्रेम्स एंड वो ऑप्टिशियन आपका प्रिस्क्रिप्शन फिल करेगा एंड ही विल टेल यू कि ओके आपका ग्लासेस कॉन्टैक्ट लेंसेज रेडी होकर आपको मिल जाएगा एक दो दिन में. दे आर ओनली डिस्पेंसिंग, दे आर ओनली मेकिंग और सप्लाइंग द लेंसेज एंड कॉन्टैक्ट लेंसेज, तो उनको कॉन्टैक्ट लेंसेज एंड ग्लासेस, तो उनको डिस्पेंसिंग ऑप्टिशियन बोलते हैं. तो ऑप्थाल्मिक ऑप्टिशियन एंड डिस्पेंसिंग ऑप्टिशियन, नोट द डिफरेंस. ऑस्टियोपैथ, ऑस्टियोपैथ ही बोन्स एंड ब्लड वेसल्स से रिलेटेड है. प्रेशर कॉज्ड बाय बोन्स ऑन ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स, आपके बोन्स से हड्डियों से अगर ब्लड वेसल्स और नर्व्स पे प्रेशर बन रहा है विच इज कॉजिंग सम पेन और स्वेलिंग, तो उसको लेकर आप ऑस्टियोपैथ के पास जाओगे एंड द फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट इज मसाज. मसाज दे के आपको दे विल मेक यू फील बेटर. कायरोप्रैक्टर, ये जॉइंट्स जोड़ों से रिलेटेड है, कंडीशंस रिलेटेड टू द बॉडी स्ट्रक्चर, बॉडी के स्ट्रक्चर से रिलेटेड कुछ हो, स्ट्रक्चरल पेन हो, जैसे कई बार आपका नेक बहुत स्टिफ लगता है या शोल्डर में स्टिफनेस आ जाता है एंड यू गो एंड वो आपका नेक क्रैक करते हैं एंड इंस्टेंटली यू स्टार्ट फीलिंग बेटर, सो यू गेट पेन रिलीफ. तो जो नेक क्रैक करना है फॉर एग्जाम्पल, उसको कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट बोलते हैं. तो ऐसा अगर कुछ प्रॉब्लम हो, स्टिफनेस हो या बहुत ज़्यादा पेन हो एंड यू डोंट वांट टू टेक एनी मेडिकेशन, ओके, तो यू विल गो टू अ कायरोप्रैक्टर. कायरोपोडिस्ट, ये फीट एंकल्स लाइक अ फुट डॉक्टर, ओके, माइनर फुट एलिमेंट्स, ओके, कॉर्न्स, कैलिसेस, इनग्रोन नेल्स. कैलिसेस मतलब आपके पाम्स या फीट में, व्हेन द स्किन बिकम्स थिक एंड हार्ड, नॉर्मली फ्रिक्शन की वजह से होता है या फिर अ लॉट ऑफ पीपल हु यूज टूल्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स, टूल्स को लेकर जो काम करते हैं, दे आर मोर प्रोन टू डेवलपिंग कैलिसेस. तो वो एंड इनग्रोन नेल्स, जैसे नेल बढ़कर आपकी स्किन स्किन में पोक करने लगता है, सो दैट कॉजेज अ लॉट ऑफ पेन. तो ऐसे जो छोटे इश्यूज हैं रिलेटेड टू योर फुट, तो उसको लेकर आप जाओगे कायरोपोडिस्ट के पास, ओके. ग्राफोलॉजिस्ट, ये एनालाइज करता है आपकी हैंडराइटिंग देख के बताता है कि आपकी पर्सनालिटी कैसी है, आपका कैरेक्टर कैसा है, राइट. एंड दे ऑल्सो वेरीफाई डॉक्यूमेंट्स एंड सिग्नेचर्स, जैसे अगर कोई क्रिमिनल केस हो या सस्पेक्टेड फोर्जरी हो, कि शायद आपको डाउट है कि ये सिग्नेचर फोर्ज किया गया है, कि इसने किसी और का सिग्नेचर किया है, तो टू वेरीफाई दैट ग्राफोलॉजिस्ट को लेके आएंगे और ग्राफोलॉजिस्ट को कोई सिग्नेचर दिखाएंगे, तो वो देख के बताएगा कि इसी ने सिग्नेचर किया है या किसी और का सिग्नेचर इसने फोर्ज किया है. दैट इज योर ग्राफोलॉजिस्ट. नेक्स्ट इज जेरोंटोलॉजिस्ट. जेरोंटोलॉजिस्ट स्टडी करता है ओल्ड एज को, बुढ़ापे को स्टडी करता है, स्टडी ऑफ एजिंग, सोशल, कल्चरल, साइकोलॉजिकल, बायोलॉजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ एजिंग को स्टडी किया जाता है इन जेरोंटोलॉजी. बट जेरोंटोलॉजिस्ट इज नॉट अ डॉक्टर, वो जेरियाट्रिशियन है. अगेन वी हैव डन दिस प्रीवियस सेशन में. बूढ़े लोगों का जो डॉक्टर होता है उसको जेरियाट्रिशियन बोलते हैं. जेरोंटोलॉजिस्ट सिर्फ ओल्ड एज को स्टडी करता है, वो ओल्ड पीपल को ट्रीट नहीं करता, ओके. जेरोंटोलॉजिस्ट इज नॉट अ डॉक्टर. मैच द फॉलोइंग है, पॉज द वीडियो, प्रैक्टिशनर्स दिए हैं एंड वो स्पेशलिटीज दिए हैं उनकी, वो मैच कर लो, पॉज द वीडियो. लेट्स चेक योर आंसर्स. साइकोलॉजिस्ट इज आई, बिहेवियर. साइको एनालिस्ट इज बी, अनकॉन्शियस माइंड. ऑर्थोडोंटिस्ट दांत टीथ. ऑप्टोमेट्रिस्ट विजन. ऑस्टियोपैथ इज बोन्स एंड ब्लड वेसल्स. कायरोप्रैक्टर इज जॉइंट्स. कायरोपोडिस्ट इज फीट. ग्राफोलॉजिस्ट हैंड राइटिंग. एंड जेरोंटोलॉजिस्ट इज प्रॉब्लम्स ऑफ एजिंग. सो
So I hope you've marked your answers. Note where you're going wrong, okay? ओरिजिन्स एंड रिलेटेड वर्ड्स समझते हैं आप. पहले साइकोलॉजिस्ट है, ये हमने किया है इन साइकाइट्रिस्ट प्रीवियस सेशन में. सेम रूट है साइकी. साइकी मतलब स्पिरिट, सोल और माइंड. और लोगोस, लोगोस मतलब साइंस और स्टडी, स्टडी ऑफ माइंड. साइकोलॉजी इज द फील्ड. एडजेक्टिव साइकोलॉजिकल. साइकी से कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे साइकी ग्रीक है तो साइकी इंग्लिश वर्ड भी है जिसका मतलब है स्पिरिट, सोल, माइंड, मन, आत्मा. साइकिक, साइकिक एक तो एडजेक्टिव भी हो सकता है एंड साइकिक इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ पर्सन, राइट. एडजेक्टिव देखते हैं पहले. फिनोमेना दैट कैन नॉट बी एक्सप्लेन इन लॉजिकल टर्म्स. जो चीज़ हम लॉजिकली, साइंटिफिकली, रैशनली एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं, ओके, उसको हम साइकिक फिनोमेना बोलते हैं. या जैसे साइकिक पावर्स, दैट पर्सन हैज साइकिक पावर्स. सो क्या पावर्स हैं हम लोग नहीं एक्सप्लेन कर सकते हैं इन रैशनल टर्म्स, राइट. सो दैट इज साइकिक. एंड साइकिक पर्सन भी हो सकता है अ पर्सन हैविंग साइकिक पावर्स. जैसे फॉर्चून टेलर होते हैं जो भविष्यवाणी करते हैं, राइट, उनको भी साइकिक बोलते हैं. और कुछ वर्ड्स है, साइकोपैथी, साइकी एंड पैथोस, डिजीज. पैथोस मतलब डिजीज, अ डिजीज्ड माइंड. साइकोपैथी इज अ सीरियस कंडीशन, अ सीरियस पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, ओके, विच इज कैरेक्टराइज्ड बाय एंटी सोशल, इरेशनल बिहेवियर. द पर्सन हु सफर्स फ्रॉम साइकोपैथी, बहुत ही एंटी सोशल होता है वो. ही हैज क्रिमिनल टेंडेंसी. दे विल नॉट बिहेव रैशनली, दे विल नॉट बिहेव नॉर्मली, ओके. बहुत ही अनहेल्दी, हार्मफुल बिहेवियर है, डेंजरस बिहेवियर होता है इनको. दे माइट हर्ट समवन, दे माइट किल समवन, ओके. तो ऐसे लोगों को साइकोपैथ बोलते हैं, अ पर्सन हु सफर्स फ्रॉम अ सीरियस पर्सनैलिटी डिसऑर्डर. साइकोसोमैटिक, साइकी एंड सोमा. सोमा का मतलब है बॉडी, माइंड एंड बॉडी. अ फिजिकल इलनेस कॉज बाय अ मेंटल फैक्टर लाइक स्ट्रेस. जैसे आपका एग्जाम है या इम्पॉर्टेंट इंटरव्यू है एंड उसको लेकर आप बहुत नर्वस हो, यू आर वेरी स्ट्रेस्ड अबाउट इट, कि अरे इंटरव्यू है या एग्जाम है, कैसे होगा, राइट. तो उस स्ट्रेस की वजह से यू स्टार्ट एक्सपीरियंसिंग सम सिम्टम्स, जैसे सिर दर्द करने लगता है या पेट दर्द करने लगता है, और यू गेट अ फीवर ऑल ऑफ अ सडन. तो वो स्ट्रेस से ट्रिगर हुआ है, माइंड एंड बॉडी के इंटरेक्शन से ट्रिगर हुआ है, उसको साइकोसोमैटिक बोलते हैं, ओके. साइकोजेनिक, साइकी एंड जेनेसिस. जेनेसिस का मतलब है बर्थ या ओरिजिन, ओरिजिनेटिंग इन द माइंड और इमोशंस. जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक लड़का है, उसको एस्थमा है, ओके, एंड द डॉक्टर इज नॉट एबल टू अंडरस्टैंड कि उसको एस्थमा क्यों है. फैमिली हिस्ट्री नहीं है, कुछ नहीं है, रिपोर्ट्स भी सब नॉर्मल है. तो दे माइट टेल यू कि ठीक है, आई कांट पिन पॉइंट कि क्या इशू है. तो हो सकता है कुछ साइकोलॉजिकल फैक्टर्स भी कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं टू योर कंडीशन. तो आप मे बी, हो सकता है वो साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाते हैं उस लड़के को, एंड फिर पता चलता है कि वेन वो लड़का, व्हेन ही वाज यंगर, ही वाज इग्नोर्ड बाय हिज पेरेंट्स. शायद उसके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे, ही डिडंट गेट दैट लव एंड अटेंशन फ्रॉम हिज पेरेंट्स. सो एज अ रिजल्ट, एज अ डिफेंस मैकेनिज्म, ओवर टाइम ही डेवलप्ड दिस एस्थमा. नाउ दिस मे साउंड वेरी फार फेच्ड कि अरे दिस इज नॉट पॉसिबल, बट एक्चुअली में ऐसा हो सकता है, ओके. माइंड इमोशन से रिलेटेड, चाइल्डहुड ट्रॉमा से रिलेटेड कुछ कंडीशंस डेवलप हो सकती है ओवर टाइम इन अ पर्सन, राइट. तो इनको हम साइकोजेनिक एलिमेंट्स या साइकोजेनिक डिसऑर्डर्स बोलते हैं, ओके, ओरिजिनेटिंग इन द माइंड और इमोशंस. साइको एनालिस्ट. नाउ साइको एनालिस्ट कौन है? जो साइको एनालिटिकल थेरेपी यूज करता है, एंड दिस साइको एनालिटिकल ट्रीटमेंट, ये सिगमंड फ्रॉइड की टेक्निक्स पे बेस्ड है. सिगमंड फ्रॉइड कौन है? He was a famous neurologist, okay, who developed the psychoanalysis theory. Psychoanalysis theory developed ki inhone. He was the founder of psychoanalysis. Aur unke jo techniques hai, wo use hote hai psychoanalysis mein. Normally used in the case of psychosomatic or psychogenic ailments to understand what were the triggers. Jaise childhood trauma hai ya past, bahut saal pehle, a person experienced something, he went through something and uski wajah se kuch condition trigger hui hai. To wo samajhne ke liye psychoanalysis
यूज होता है एंड द ऑब्जेक्टिव इज साइकोएनालिटिकल. ट्रू ऑफ फॉल्स है, स्टेटमेंट्स पढ़ लो अच्छे से एंड चूज वेदर ट्रू ऑफ फॉल्स, पॉज द वीडियो. तो आई होप यू मार्क योर आंसर्स. फर्स्ट स्टेटमेंट है, साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट एम्स एट शार्पनिंग द इंटेलेक्ट. फॉल्स है, शार्पनिंग द इंटेलेक्ट, इंटेलेक्ट से कुछ लेना देना नहीं है, बिहेवियर से कंसर्न है ये. ओके, साइकोलॉजिस्ट ट्राइज टू अंडरस्टैंड योर बिहेवियर, तो फॉल्स. साइकिक फिनोमिना कैन बी रैशनली एक्सप्लेन, फॉल्स. साइकिक फिनोमिना क्या है जो साइंटिफिकली, रैशनली, लॉजिकली एक्सप्लेन नहीं हो सकता. ओके, सो फॉल्स. अ साइकोपैथिक पर्सनैलिटीज आर नॉर्मल एंड हेल्दी, फॉल्स. क्रिमिनल टेंडेंसीज होती है, एबनॉर्मल, इरेशनल बिहेवियर, एंटी सोशल बिहेवियर, तो बिल्कुल भी नॉर्मल एंड हेल्दी नहीं है. अ साइकोसोमैटिक सिम्टम इज कॉज्ड बाय ऑर्गेनिक डिजीज, फॉल्स. साइकोसोमैटिक माइंड एंड बॉडी के इंटरेक्शन से हुआ है, जैसे स्ट्रेस है, स्ट्रेस की वजह से ट्रिगर हुआ है. ओके, सो नॉट कॉज्ड बाय एन ऑर्गेनिक डिजीज, तो फॉल्स. एवरी थेरेपिस्ट यूजेस साइकोएनालिसिस, फॉल्स, नॉट नेसेसरी. हर थेरेपिस्ट का मेथड ऑफ ट्रीटमेंट इज गोइंग टू बी डिफरेंट, नॉट नेसेसरी कि साइकोएनालिसिस ही यूज होगा. डिपेंडिंग ऑन द केस, डिपेंडिंग ऑन द पेशेंट, दे विल डिसाइड व्हाट विल बी द कोर्स ऑफ ट्रीटमेंट. साइकोजेनिक इलनेस ओरिजिनेट्स इन द माइंड और इमोशन, ट्रू. ये माइंड और इमोशन में ओरिजिनेट हुआ है. साइकोएनालिटिकली ओरिएंटेड थेरेपी यूजेस फ्रॉइडियन टेक्निक्स, ट्रू. सिगमंड फ्रॉइड के टेक्निक्स यूज होते हैं साइकोएनालिसिस में. अ साइकोपैथ इज ऑफन द क्रिमिनल, ट्रू. एंटी सोशल बिहेवियर, क्रिमिनल टेंडेंसीज है इन अ साइकोपैथ. ऑर्थोडोंटिस्ट, ये हम कर चुके हैं पहले लास्ट सेशन में. ऑर्थोस, ओडोंटोस, स्ट्रेटनिंग ऑफ द टूथ, ऑर्थोडोंटिक्स बोलते हैं इसको एंड द ऑब्जेक्टिव इज ऑर्थोडोंटिक. ओडोंटोस, टूथ से रिलेटेड और कुछ प्रैक्टिशनर्स हैं. पेरियोडोंटिस्ट, पेरियोडोंटिस्ट कौन है? पेरी प्लस ओडोंटोस, पेरी का मतलब है अराउंड या सराउंडिंग. तो व्हाट इज अराउंड द टीथ? गम्स. तो पेरियोडोंटिस्ट गम स्पेशलिस्ट है. ओके, गम्स से रिलेटेड, आपके गम्स को कुछ तकलीफ हो तो उसको पेरियोडोंटिस्ट ठीक करता है. एंडोडोंटिस्ट, एंडो प्लस ओडोंटोस, एंडो का मतलब है इनर, अंदर. ओके, दांत के अंदर, जैसे रूट कैनाल. ओके, डॉक्टर बोलेंगे कि रूट कैनाल कराना पड़ेगा, आपके दांत के अंदर प्रॉब्लम है, तो दैट इज योर एंडोडोंटिस्ट. ओके, एक्सोडोंटिस्ट, एक्सो का मतलब है आउटसाइड, एक्सटर्नल. ओके, एंडो मतलब इनर, इंटरनल, एक्सो मतलब आउटर, एक्सटर्नल. ओके, टूथ एक्सट्रैक्शन, जैसे दांत निकालना हो तो आप जाओगे एक्सोडोंटिस्ट के पास, एक्सोडोंटिस्ट आपका दांत निकालेगा. ओके, ऑप्टोमेट्रिस्ट, ऑलरेडी डन दिस बिफोर. ऑप्टिकोसमेट्रॉन, मेजरमेंट, मेजरिंग योर विजन, ऑप्टोमेट्री बोलते हैं. ऑब्जेक्टिव इज ऑप्टोमेट्रिक. नाउ मेट्रॉन से कुछ वर्ड्स आए हैं, जैसे थर्मोमीटर, थर्मे का मतलब है हीट, जैसे हीट को मेजर करना है, फीवर आ गया तो थर्मोमीटर से चेक करते हैं कितना टेम्परेचर है. बैरोमीटर, बैरोस मतलब वेट. एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एयर प्रेशर चेक होता है बैरोमीटर से, इसको बैरोमीटर बोलते हैं. स्फिग्मोमैनोमीटर, स्पिग्मोस का मतलब है पल्स, पल्स चेक करते हैं, ब्लड प्रेशर, बीपी चेक करते हैं, तो ये जो बीपी चेक करने का जो डिवाइस होता है उसको स्फिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं. एंड लास्ट में है मेट्रिक सिस्टम, मेट्रॉन मेजरमेंट. सो वेट्स एंड मेजर्स का जो सिस्टम है, किलोज, ग्राम्स, मीटर, सेंटीमीटर, दीज आर ऑल पार्ट ऑफ योर मेट्रिक सिस्टम, वेट्स एंड मेजर्स. ऑस्टियोपैथ, ऑस्टियोपैथ कहाँ से आया है? ग्रीक, ऑस्टियोन प्लस पैथोस, ऑस्टियोन का मतलब है बोन एंड पैथोस का मतलब है डिजीज. ओके, बोन डिजीज, लेकिन बोन डिजीज नहीं है. ऑस्टियोपैथ का एक्चुअल मीनिंग क्या है ऑस्टियोपैथी का? कि बोन से रिलेटेड, बोन्स की वजह से इफ एनी प्रेशर इज कॉज्ड ऑन योर नर्व्स एंड ब्लड वेसल्स, और उससे अगर आपको पेन हो रहा है, स्वेलिंग हो रहा है, सो बेसिकली ये ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स से रिलेटेड है, नॉट बोन्स. लेकिन
एटिमोलॉजिकली वो मीनिंग हो जाता है, लेकिन ऑस्टियोपैथ बोन स्पेशलिस्ट नहीं है, नॉट अ बोन स्पेशलिस्ट, वो ऑर्थोपेडिस्ट है। ये हम कर चुके हैं इन द प्रीवियस सेशन। इफ यू आर कन्फ्यूज्ड, गो बैक इन द प्रीवियस सेशन, ऑर्थोपेडिस्ट का मीनिंग देख लो एक बार, ऑस्टियोपैथ का मीनिंग देख लो, एंड यू विल अंडरस्टैंड द डिफरेंस। सो दिस इज ऑस्टियोपैथी एंड द एडजेक्टिव इज ऑस्टियोपैथिक। नेक्स्ट इज काइरोप्रैक्टर। प्रोनंसिएशन चेक कर लो, ये डैश आ गया आई पे, आई राइट, काइरोप्रैक्टर, से इट विथ मी, काइरोप्रैक्टर, काइरोप्रैक्टर, से इट 2-3 times एंड दैट वे यू विल रिमेंबर इट। ग्रीक से आया है कायर प्लस प्रैक्टिकोस, कायर का मतलब है हैंड एंड प्रैक्टिकोस का मतलब है प्रैक्टिकल। काइरोप्रैक्टिक, जैसे काइरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट, एंड एडजेक्टिव इज काइरोप्रैक्टिक। ना कायर हैंड से डिराइव हुआ है, काइरोग्राफर, काइरोग्राफर कौन है, एक्सपर्ट इन राइटिंग बाय हैंड, हाथों से लिखने का जो एक्सपर्ट है, समवन हु हैज अ गुड हैंडराइटिंग, एक्सपर्ट इन हैंडराइटिंग, एक्सपर्ट इन पेनमैनशिप, ओके, तो उसको काइरोग्राफर बोलते हैं। काइरोमैंसर इज अ पामिस्ट, जो पाम रीडिंग प्रेडिक्शन करता है, हाथ देख के आपका फ्यूचर बताएगा कि हाथ में, हाथ के जो लाइन्स है वो देख के बोलेगा कि आपकी शादी कब होने वाली है, आपका पार्टनर कैसा होगा, आपके कितने बच्चे होंगे आपको, राइट, तो दैट इज अ पामिस्ट और अ काइरोमैंसर। कीरोपोडिस्ट, ओके, अब ये जो है वो काइरोप्रैक्टर था, उसका प्रोनंसिएशन काय था, इसका प्रोनंसिएशन की है, ओके, काइरोप्रैक्टर, कीरोपोडिस्ट, ओके, वो काय था, ये की है, नोट करो डिफरेंस। इट कम्स फ्रॉम ग्रीक, कायर प्लस पोडोस, कायर मतलब हैंड, पोडोस मतलब फुट, ओके, काइरोपॉडी इज द फील्ड। पोडोस फुट से रिलेटेड वर्ड्स है, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस तो पता है, ओके, एट आर्म्ड या एट लेग्ड क्रीचर, ऑक्टो का मतलब है एट। प्लैटीपस, प्लैटीपस इज अ वाटर मैमल, ये प्लैटीपस है, प्लैटिस का मतलब है ब्रॉड या फ्लैट, तो आप देख सकते हैं इसका बॉडी, इट्स ब्रॉड एंड फ्लैट, ओके, प्लैटीपस। पोडियम, पोडियम पता है आपको, इट्स अ स्पीकर्स प्लेटफॉर्म, यहाँ पे खड़े रहकर स्पीच दिया जाता है या लेक्चर दिया जाता है, दैट इज पोडियम, ओके। इट कम्स फ्रॉम पोडोस, पोडोस मतलब फुट, एंड सफिक्स आया है ईयम, ईयम का मतलब है प्लेस वेयर, जैसे स्टेडियम, राइट। ट्राइपॉड, ट्राइपॉड कम्स फ्रॉम ट्राई, ट्राई का मतलब है थ्री, थ्री लेग्ड, जैसे कैमरा का ट्राइपॉड होता है, नॉट नेसेसरी कि कैमरा का ही ट्राइपॉड हो, एनीथिंग दैट इज थ्री लेग्ड, ओके, दैट इज ट्राइपॉड। एंड पोडाइट्रिस्ट, पोडाइट्रिस्ट इज अ इज एन ऑल्टरनेटिव वर्ड फॉर कीरोपोडिस्ट, कीरोपोडिस्ट पोडाइट्रिस्ट दोनों सेम ही होता है, इट्स द सेम प्रैक्टिशनर। ओके, मैच द फॉलोइंग है, रीड द वर्ड्स एंड मैच विद द रिस्पेक्टिव मीनिंग्स, पॉज द वीडियो, नोट योर आंसर्स, लेट्स चेक योर आंसर्स नाउ। ऑर्थोडोंटिक्स इज एच, स्पेशलिटी इन टूथ स्ट्रेटनिंग, दांतों को सीधा करना। पेरियोडोंटिक्स गम्स, एंडोडोंटिक्स एंडो अंदर, ओके, स्पेशलिटी इन्वॉल्विंग पल्प एंड रूट कैनाल। एक्सोडोंटिस्ट, एक्सोडोंटिक्स, एक्सो मतलब बाहर, आउटर, एक्सटर्नल, एक्सोडोंटिक्स इज सी, टूथ एक्सट्रैक्शन। ऑस्टियोपैथी इज बी, स्पेशलिटी अराइजिंग फ्रॉम द थियोरी दैट प्रेशर ऑफ द बोन्स ऑन ब्लड वेसल्स एंड नर्व्स मे कॉज अ डिजीज। कीरोपॉडी इज एफ, ट्रीटमेंट ऑफ माइनर फुट एलिमेंट्स। काइरोप्रैक्टिक इज आई, स्पाइनल एडजस्टमेंट, जॉइंट्स से रिलेटेड है। एंड काइरोग्राफी इज जी, हैंड राइटिंग। काइरोमैंसी पाम रीडिंग, ओके, हाथ देखना। अगेन वी हैव सम ट्रू और फॉल्स नाउ, रीड द सेंटेंसेस, मार्क वेदर ट्रू और फॉल्स। डॉक्टर्स यूज स्फिग्मोमैनोमीटर्स टू चेक ब्लड प्रेशर, ट्रू, बीपी चेक होता है स्फिग्मोमैनोमीटर से। कीरोपोडिस्ट एंड पोडाइट्रिस्ट आर सिनोनिमस, दोनों सेम ही होते हैं, ट्रू।
A podium is a place from where lecture might be delivered. True. A barometer measures heat. False. Barometer atmospheric pressure, air pressure check करता है. Heat नहीं. Heat thermometer से check होता है. A tripod has four legs. False. Tripod. Tri मतलब three. A platypus is a land mammal. False. A platypus पानी में रहता है. It's a water mammal. Okay. Graphologist. Graphologist comes from graphian. Graphian का मतलब है to write and logos. Logos मतलब study or science. The science of writing. Okay. इसको graphology बोलते हैं. The adjective is graphological. Related word है इससे. काइरोग्राफी. काइरोग्राफी हमने ऑलरेडी किया है. एन एक्सपर्ट इन हैंड राइटिंग और पेनमैनशिप. कायर मतलब हैंड. कैलीग्राफी. कैलीग्राफी कम्स फ्रॉम कैलोस. कैलोस का मतलब है ब्यूटी. ग्राफियन मतलब राइटिंग. सो ब्यूटिफुल हैंड राइटिंग उसको कैलीग्राफी बोलते हैं. कैलीपिजियन. प्रोनंसिएशन नोट करो. कैलीपिजियन. पिजे का मतलब है बटक्स. तो कैलीपिजियन इज समवन or something that is well shaped buttocks. Okay. Callipigeon. And cacography. Cacos matlab bad ya harsh. So cacography matlab bad handwriting. Okay. Bad handwriting. That is cacography. Graphian se kuch aur words aaye hai. Jise cardiograph. Cardiograph humne dekha. The instrument that measures heartbeat. Heartbeat jo record karta hai wo machine, wo instrument hota hai. कार्डियोग्राफ. कार्डिया मतलब हार्ट. फोटोग्राफ तो पता है फोटोस लाइट. फोनोग्राफ फोन साउंड. तो फोनोग्राफ इज अ रिकॉर्ड प्लेयर. दैट इज अ फोनोग्राफ. टेलीग्राफ. टेलीग्राफ तो पता है. टेली का मतलब है डिस्टेंस. लॉन्ग डिस्टेंस मैसेजिंग सिस्टम है. इट इज डन विद द हेल्प ऑफ दिस डिवाइस. टेलीग्राफ से टेलीग्राम तार भेजते हैं. राइट. तो दिस डिवाइस इज योर टेलीग्राफ. बायोग्राफी. बायोस का मतलब है लाइफ. ओके. एंड ग्राफियन तो लाइफ राइटिंग. किसी के लाइफ के बारे में लिखना. दैट इज अ बायोग्राफी. जेरोंटोलॉजिस्ट. जेरोंटोलॉजिस्ट कम्स फ्रॉम ग्रीक. जेरोन मतलब ओल्ड मैन. ओके. एंड लॉजी. लॉजी का मतलब है स्टडी ऑफ. स्टडी ऑफ ओल्ड मैन और स्टडी ऑफ ओल्ड पीपल. दैट इज जेरोंटोलॉजी. एडजेक्टिव इज जेरोंटोलॉजिकल. ना ओल्ड को लैटिन में सेनेक्स बोलते हैं. ओके. ये जो हमने देखा ओल्ड जेरोन ये ग्रीक है. ओके. इसका लैटिन रूट भी है. ओल्ड को लैटिन में सेनेक्स बोलते हैं. सेनेक्स. और सेनेक्स से कुछ वर्ड आया है सेनाइल. सेनाइल मतलब शोइंग साइंस ऑफ ओल्ड एज. ओके. सेनेसेंट. सेनेसेंट मतलब ग्रोइंग ओल्ड. अ पर्सन ग्रोइंग ओल्ड उसको सेनेसेंट बोलते हैं. सीनियर. सीनियर मतलब ओल्डर. जैसे सीनियर सिटीजन्स बोलते हैं ओल्डर. सेनेट. सेनेट इज अ काउंसिल ऑफ ओल्डर वाइजर सिटीजन्स. ओके. सो दीज आर द वर्ड्स डिराइव्ड फ्रॉम सेनेक्स. मैच द फॉलोइंग है. पॉज द वीडियो. मार्क कर लो आंसर्स. Graphology is F. Analysis of handwriting. Calligraphy is D. Beautiful handwriting. Okay. Callous, beautiful. Callipigeon, possessed of beautiful buttocks. Well-shaped or beautiful buttocks. That is callipigeon. Cacography matlab bad handwriting, kharab handwriting. Ugly, bad, illegible. Gerontology is B. Science of problems of the elderly. Senility is E. Deteriorated old age. Okay. And senescence is C. Condition of aging or growing old. Budhapa ana. That is senescence. So I hope you marked your answers. Check karo answers. Wrong ho rahe hai toh wapas dekho video. Achche se dekho, dhyan do. And make the corrections. Okay. So this is it for this session. I hope you enjoyed the session. Thank you for watching. I'll see you guys in the next video.